फैक्ट नंबर 3, जो पाई की वैल्यू है ना वो 17वीं सेंचुरी में 35 प्लस तक फाइंड की गई थी। आप इमेज में भी देख सकते हो। लेकिन अब पाई की वैल्यू 2.7 ट्रिलियन तक फाइंड हो चुकी है। फैक्ट नंबर 2, अकॉर्डिंग टू द साइंटिस्ट, जो सैटर्न और जुपिटर प्लैनेट है ना वहाँ पर वाटर रेन की जगह डायमंड रेन होती है। फैक्ट नंबर 1, आप इस क्लिप को सुनो। इस क्लिप पे जो साउंड है ना ये टीवी के नो सिग्नल या रेडियो के नो सिग्नल पर आती है। ये बिग बैंग की रेडिएशन की वजह से होती है, ना कि टीवी और रेडिएशन का कोई फंक्शन है।